الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على خاتم النبيين جزاك الله خير آپ لوگوں کا دوبارہ جوائن کرنے کا سنڈے ویبینار کو آج ہمارے ساتھ جو ہمارے مہمان کنسلٹنٹ اس میں شامل ہیں وہ ڈاکٹر سید آصف عالم ہیں یہ جو ہیں اسٹروک میڈیسن کے کنسلٹنٹ ہیں یہ 1980 انہوں نے 1987 میں ڈور یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز سے گریجویٹ کیا تھا 88 میں جو ہے وہ یو کے میں آ گئے تھے اور 1999 میں انہوں نے جو ہے ایم آر سی پی کیا تھا 2005 میں یہ کنسلٹنٹ بن گئے تھے اور اب تک الحمد للہ اتنے 16 سالوں سے کنسلٹنٹ کے طور پہ کام کر رہے ہیں اسٹروک میڈیسن کے اندر اور ریہیبلیٹیشن میں یہ رائل گوینٹ ہاسپٹل جو نیو پورٹ میں ہے ویلز کے اندر اس میں کام کرتے ہیں تو ان کا ہی انٹرسٹ اسٹروک اینڈ نیورو ریہیبلیٹیشن اور میں نے جب ان سے ریکویسٹ کی تو انہوں نے بڑی خوش دلی سے اس کو ایکسیپٹ کیا تو میں فردر کسی ڈیلے کے ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ وہ اپنے ٹاپک کو اسٹارٹ کریں جزاک اللہ خیر ڈاکٹر آصف عالم بسم اللہ الرحمن الرحیم جزاک اللہ خیر فار یور کائنڈ انٹروڈکشن ضیاء بھائی تو سب سے پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے اس میں مجھے موقع دیا کہ میں لوگوں سے کانٹیکٹ کروں اور بات کروں اور ان کو اسٹروک کے بارے میں بتاؤں تو سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ اسٹروک جو ہے وہ بہت ہی ایسی ڈیزیز ہے جو اور مرض سے اس طرح سے مختلف ہے کہ اس کے اگر یہ جب ہو جائے تو لوگوں میں بہت زیادہ معذوری پیدا ہو جاتی ہے یہ ایسی پہلی ایک ایسی ڈیزیز ہے ڈائبٹیز ہو یا ہارٹ اٹیک ہو یا کوئی اور پرابلم ہو تو اس میں جو ہے نا انسان پھر بھی اپنے روزمرہ کے کام کاج کر سکتا ہے اپنی جاب میں واپس جا سکتا ہے لیکن اسٹروک ایک ایسی واحد النس ہے ڈیزیز ہے کہ جس میں جس کے سفر جو ہے نا اس کے اندر معذوری پیدا ہوتی ہے اور نہ صرف اس کی زندگی افیکٹ ہوتی ہے بلکہ اس کے آس پاس جو لوگ ہیں جو اس کی فیملی ہے وہ سب اس میں جو ہے نا اس سے سفر کرتے ہیں تو اسٹروک کی جو ٹریٹمنٹ ہے یا اسٹروک کی جو مینجمنٹ ہے یا اسٹروک کے بارے میں کوئی بات شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے جو چیز جو میں سب لوگوں کو برابر کرانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اسٹروک کو جو نا ہم پریونٹ کر سکتے ہیں اسٹروک کو ہونے سے پہلے ہم اس کو ہم روک سکتے ہیں اور یہ ایک ایسی چیز ہے جو اگر ہم اس کے بارے میں کانشیس ہو جائیں یا اس کے بارے میں ہمیں اندازہ ہو جائے اور پھر ہم اس کو بچانے کی فکر کریں تو دیٹ از دا بیسٹ تھنگ وی کین ڈو تو یہ چیز جو ہے نا سب سے پہلے جو ہے نا میرا میسیج آج کا یہی ہے کہ اسٹروک از اے پریونٹیبل ڈیزیز اگر تو ہم اس کے بارے میں آج یہ معلومات اور یہ ہمیں یہ اندازہ ہو جائے کہ کیا وہ چیزیں ہیں جن کی وجہ سے اسٹروک ہوتا ہے اور ہم وہ کیا چیزیں کریں اس کے ہونے سے پہلے کیونکہ یہ ایک بدقسمتی سے یہ ٹرینڈ یہی ہے کہ ہمارے پاس میجورٹی آف دا لوگ جو آتے ہیں وہ اسٹروک ہونے کے بعد ہی آتے ہیں ہماری اسٹروک پروینشن کلینکس بھی ہوتی ہیں اور اس پر میری ایک ٹاک ہو چکی ہے آئی تھنک وہ اویلیبل بھی ہوگی ان دا ریکارڈنگ میں جسے ہم منی اسٹروک کہتے ہیں یا ٹی آئی اے کہتے ہیں اس پہ بات ہو چکی ہے لیکن انشاءاللہ ان بٹوین جب ہم اسٹروک پہ بات کریں گے تو اس کے بارے میں بھی تھوڑا بہت ذکر آئے گا اسٹروک ہوتی کیا چیز ہے فالج جسے ہم اپنے زبان میں کہتے ہیں کہ اس میں ہوتا یہ ہے کہ جسم کا کوئی ایک حصہ جو ہے نا وہ صحیح طریقے سے کام کرنا بند کر دے چاہے وہ ہاتھ میں کمزوری ہو جائے یا ہاتھ اور پیر میں کمزوری ہو جائے بات کرنے میں کمزوری ہو جائے اور اگر بہت زیادہ سیریس اسٹروک ہے تو پھر انسان کی بینائی چلی جاتی ہے وہ دیکھ نہیں سکتا آنکھوں سے بعض اوقات ایک آنکھ سے بعض اوقات دونوں آنکھوں سے نہیں دیکھ سکتا بعض اوقات یہ ہو سکتا ہے کہ وہ کھا پی بھی نہیں سکتا اور پھر ہمیں اس کو ٹیوب لگانی پڑتی ہے کھانے کی کیونکہ اس کا کھانا جو ہے وہ سیف نہیں ہوتا اور جب وہ کھاتا ہے تو یا تو وہ اس کو نگل نہیں سکتا یا اگر وہ نگل رہا ہو تو وہ غلط راستے چلے جاتا ہے اور پھر اس سے جو ہے زندگی کو خطرات ہو سکتے ہیں اور جو ویکنیس ہوتی ہے آرم یا لیگ میں زیادہ تر جو ہمارے پاس زیادہ تر جو ہم نے دیکھا ہے جو اسٹروک میں لوگ آتے ہیں وہ جسم کا ایک حصہ جو ہے نا وہ
कमज़ोर हो जाता है और उसकी वजह से वो चलने फिरने से माजूर हो जाते हैं या रोज़मर्रा के काम काज करने से माजूर हो जाते हैं। ये तो है इसकी यानी कि तशरीह के स्ट्रोक या फालिज है क्या चीज़। लेकिन जो सबसे अहम चीज़ समझने की वो ये कि फालिज जो है वो बहुत ज़्यादा होने वाली कंडीशन है हमारे सोसाइटी में। प्रॉपर स्टैटिस्टिक्स तो बताना मुश्किल है कि पाकिस्तान में कितने स्ट्रोक्स होते हैं, लेकिन एक यानी कि एक मोहतात अगर अंदाज़ा लगाया भी जाए तो ये कह सकते हैं आप कि कम से कम 1 लाख की पॉपुलेशन में 400 से 500 स्ट्रोक हर साल होते हैं। अब आप इसे अंदाज़ा लगाएं कि कराची जैसे शहर में या किसी भी पाकिस्तान के बड़े शहर में जहाँ पे जो है वो 10 मिलियन 20 मिलियन की पॉपुलेशन हो तो उसमें हर साल में कितने स्ट्रोक होते होंगे। अगर 400 से 500 1 लाख में होते हैं तो 10 लाख की आबादी में 5,000 स्ट्रोक और 1 मिलियन की आबादी में तकरीबन 50,000 स्ट्रोक। यानी 50,000 पेशेंट जो है वो 10 लाख की आबादी में होते हैं। तो कराची में जैसे शहर में ही जो है ना लाखों हर साल जो है ना जो स्ट्रोक के पेशेंट्स होते हैं लाखों, चाहे वो उनमें वो बहुत ज़्यादा माजूरी हो या कम माजूरी हो। तो इससे अंदाज़ा लगाएं कि कितनी ये जो है ना डिजीज़ होती है। और जो आज की बात है वो ये है कि किस तरह से इसको बचाया जा सकता है, किस तरह से ये जो इंसिडेंस है इसको कम किया जा सकता है कि 50, 60,000, 1 लाख, 2 लाख जो पूरे एक बड़े से शहर में हर साल होते हैं उसको हम अगर अगर फर्ज करें कि कराची जैसे शहर में 1 लाख का स्ट्रोक होता है और हम सिर्फ 20% जो है इसको उसको कम कर दें 20% या 10%, तो हम जो हज़ारों जो ज़िंदगी को जो है ना हज़ारों लोगों को माजूर होने से बचा सकते हैं, हज़ारों लोगों को हॉस्पिटल जाने से और उनकी फैमिली को परेशान होने से बचा सकते हैं। तो ये जो है वो पूरी इस आज की टॉक का जो है मकसद है। तो सबसे अहम चीज़ ये है कि स्ट्रोक किन लोगों को होता है, स्ट्रोक कौन से ऐसे लोग हैं, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान के अंदर हों जो जिससे उसका जो है ना रिस्क स्ट्रोक का बढ़ जाता है या स्ट्रोक का ख़तरा बढ़ जाता है। तो उसके अंदर 6, 7, 8 ऐसी कॉमन कंडीशंस हैं जिसका हमें बहुत ही सख्ती से को देखना होगा और फिर उसकी बहुत सही तरीके से उसका इलाज करना होगा ताकि वो फर्दर कॉम्प्लिकेशन की सूरत में स्ट्रोक ना हो। उसमें सबसे पहली चीज़ तो ये है कि स्ट्रोक जो है ना वो यंग एज की डिज़ीज़ नहीं है, यानी कि 40 साल और 50 साल की उम्र में नहीं होता है। लेकिन इस चीज़ को आप ये भी समझ लें कि इसका कहने का मतलब ये नहीं है कि आदमी अगर 40-50 साल का तो उससे बिल्कुल महफूज है, नहीं, उसको भी हो सकती है। और उस एज ग्रुप में अगर जो लोगों को स्ट्रोक होता है उसमें ज़्यादातर जो कॉज होती है वो ये होती है कि आदमी के हेमरेज हो जाए, ब्लीडिंग हो जाए या उसकी जो दिमाग की नसें हैं वो फट जाएँ। उस पर भी हम थोड़ी बहुत बात करेंगे अगर हमें वक्त मिला। लेकिन ये कि सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि स्ट्रोक जो होता है वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में या डेवलप कंट्रीज़ में जो है वो आफ्टर 65 ईयर्स ऑफ एज की, जिसकी उम्र 65 साल की हो जाए या उससे ज़्यादा की हो, उसमें ये कंडीशन ज़्यादा होने का इम्कान है एज़ कम्पेयर टू यंगर एज में। लेकिन अगर आपने एहतियात नहीं की और आपका लाइफस्टाइल ऐसा रहा कि आप वो रिस्क फैक्टर्स होने के बाद भी बेफिक्री से सब कुछ करते रहें तो फिर यंग एज में भी, और हम देख रहे हैं कि बहुत सारे वो एरियाज इन डेवलप कंट्रीज में जहाँ की गुर्बत है या जहाँ पे लोग अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखते उनमें यंग एज में भी स्ट्रोक होता है। और मेरे पास ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो सिर्फ 50, 55 या 60 साल की उम्र है और उनको स्ट्रोक हुआ है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि ये लेटर पार्ट ऑफ द लाइफ में डिवेलप होते हैं। दूसरी चीज़ यह है कि स्ट्रोक के अंदर सबसे कॉमन जो कंडीशन है जिसको मैं साइलेंट किलर कहूँगा, जो खामोशी से एक आदमी को अफेक्ट करती है, वो है हाई ब्लड प्रेशर, यानी कि इंसान का ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ। अब ये बड़ा कॉमन है एट द एज ऑफ 40 या उसके बाद कि लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ा होता है और उनको उसका बिल्कुल पता नहीं होता, क्योंकि ब्लड प्रेशर बढ़ने में एक जो सबसे अहम बात समझने की है कि उसमें कोई आपको तकलीफ नहीं होती, आपको कोई ऐसी सिम्टम नहीं फील होता कि आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है। ये सिर्फ उसी वक्त उस वो आपको पता चलता है अगर कोई उसको चेक करे,
तो ये बड़ा जरूरी है कि वो लोग जो 40 साल की उम्र में पहुंच जाएं या उससे थोड़ी ज्यादा उम्र के लोग हों, वो कम से कम वंस या ट्वाइस इन अ ईयर डॉक्टर के पास जाएं और मेक श्योर कि उनका कंप्लीट मेडिकल चेकअप हो जाए और उसमें उनकी जो पांच छह चीज़ें जो हैं वो चेक हो जाए, उनमें ब्लड प्रेशर भी है। अगर ब्लड प्रेशर को हम अनचेक छोड़ दें तो उससे ना सिर्फ ये है कि ब्रेन के ऊपर प्रॉब्लम होती है जो कि स्ट्रोक की सूरत में जाहिर होती है, बल्कि उसके ऊपर हार्ट के ऊपर भी बहुत ज़्यादा असर पड़ता है और हार्ट जो है वो बहुत ही हाई प्रेशर के अगेंस्ट जो है ना काम कर रहा होता है, तो उससे फिर दिल के बढ़ जाने का खतरा होता है और उसके साथ साथ फिर जो जो खून की नालियां हैं उनके अंदर जो है वो जो है वो प्रॉब्लम्स होती हैं। जब ब्लड प्रेशर बढ़ता है तो वो खून की नालियों में जो है छोटे छोटे से उसमें से यानी कि उसमें एक लाइनें पड़ जाती हैं या आप कहें छोटे छोटे से जख्म आ जाते हैं, वो जब भरते हैं तो वो आर्टरीज को जो है ना बंद करना शुरू करते हैं और फिर ये जो है ना पूरे जिस्म में ये इन्वॉल्व होता है, तो जो इसमें जो है इंसानों के गुर्दे इस्तेमाल फ़र्क पड़ता है, उनके हार्ट को फ़र्क पड़ता है, उनके ब्रेन को फ़र्क पड़ता है और हर और आँखों के ऊपर फ़र्क पड़ता है, हर जगह पे होता है। तो ब्लड प्रेशर को जो है बड़े आसानी से ट्रीट किया जा सकता है, इसकी बहुत सारी जो है हमारे पास दवाएं मौजूद हैं और उसको बड़े बड़े ही आराम से और इसको जो है और इसको बाकी और अगर हम ब्लड प्रेशर को ट्रीट करते हैं तो हम स्ट्रोक और उससे जो भी ब्लड प्रेशर से ज़्यादा होने से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है हम उसको अवॉइड कर सकते हैं। तो कितनी आसान सी चीज़ है कि ब्लड प्रेशर को डायग्नोज किया जाए, उसको ट्रीट किया जाए एंड देन यू कैन प्रिवेंट द स्ट्रोक। एंड अनफॉर्चुनेटली ये होता है कि लोगों का ब्लड प्रेशर सालों से बढ़ा हुआ होता है और वो उसकी तरफ तवज्जो नहीं देते हैं, या तो वो डायग्नोज नहीं होता या अगर डायग्नोज हो भी जाता है वो कहते हैं नहीं जी ठीक हो जाएगा, खुद ही ठीक हो जाएगा, बस ज़िंदगी में बड़ी परेशानियाँ हैं, स्ट्रेस है, तो अगर वो दूर हो जाए तो ये सब ठीक हो जाएगा, कोई ऐसी बात नहीं। और चूंकि मैंने पहले कहा कि कोई सिम्टम नहीं होता है तो उसकी वजह से वो जो है ना अनचेक चल जाता है फॉर मैनी ईयर्स। दूसरी चीज़ जो रिस्क फैक्टर्स में है वो है जिस्म के अंदर खून के अंदर चर्बी का बढ़ जाना, जिसे हम कहते हैं कोलेस्ट्रॉल एंड ट्राइग्लिसराइड एंड लो डेंसिटी लाइपोप्रोटीन LDL। तो ये चीज़ें जब बढ़ती हैं तो अगेन ये भी इसमें भी यही है कि ये जो है इसमें कोई आपको कोई सिम्टम नहीं होता, कोई तकलीफ नहीं होती, लेकिन बड़ी होती है और सालों से बड़ी भी होती है और कोई इसकी तरफ तवज्जो नहीं होती है, फिर ऑल ऑफ अ सडन लोगों को प्रॉब्लम होती है और फिर देखते हैं कि जी ब्लड प्रेशर भी बढ़ा हुआ है और खून में चर्बी भी ज़्यादा है, कोलेस्ट्रॉल भी ज़्यादा है, और फिर जब हम उसको ट्रीट करते हैं तो इट्स अ बिट लेट। और अगर आप उसको साल दो साल पहले अगर ट्रीट करना शुरू कर देते तो ये नौबत ही नहीं आती। तो हाई कोलेस्ट्रॉल इज अगेन वन ऑफ द सिग्निफिकेंट रिस्क फैक्टर। फिर तीसरा जो सबसे कॉमन कंडीशन है जो कि आजकल के ज़माने में बहुत बढ़ गई है, वो हमारे लाइफस्टाइल की वजह से हम लोगों का वेट का बढ़ना। तो लोग जो हैं उनका वेट जो है वो ज़्यादा है, हम नॉर्मली हमारा जो एक मेजरमेंट इंडेक्स है उसको हम BMI कहते हैं, बॉडी मास इंडेक्स, और हम ये एडवाइस करते हैं कि बॉडी मास इंडेक्स जो हुआ वो बिलो 25 होना चाहिए, कि इंसान की जो हाइट है उसके लिहाज से जो उसका वेट है होना चाहिए, और वो रेशियो निकालने का एक तरीका है और उसमें जो है और भी फैक्टर्स उसमें कंट्रीब्यूट करते हैं, और उसमें एक फैक्टर ये भी है कि आप कितने रोज़ाना जो है एक्सरसाइज एक्टिविटी करते हैं वो भी उसमें कॉन्ट्रीब्यूट करता है बॉडी मास इंडेक्स को डिटेक्ट करने में। तो लोग अगर अपने अपने जो भी रोज़मर्रा की रूटीन है उसके अंदर जो है वो अगर इस चीज़ का ख्याल रखें कि वो क्या खा पी रहे हैं, खाने पीने में बैलेंस रखें डाइट, और बहुत ज़्यादा जो है ना कार्बोहाइड्रेट का इस्तेमाल करना, बहुत ज़्यादा जो है शुगर का इस्तेमाल करना, बहुत ज़्यादा मीठी चीज़ों का इस्तेमाल करना, खाने को ज़्यादा मकदार में खाना, सही वक्त पर नहीं खाना, और हर वक्त जो है वो बहुत ज़्यादा रिच न्यूट्रिशियस फूड को खाना, कैलोरी कंजम्पशन का बहुत ज़्यादा होना, ये चीज़ें जो हैं वो फिर जाकर जो है ना सालों में फिर जो है ना उसका उसका असर होता है और फिर वो जो है ना बड़ा ही सीरियस असर होता है। तो कितना खूबसूरत हमारा दीन है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कितनी खूबसूरत तालीमात हैं और उनके ज़िंदगी की जो है हमारे पास मिसाल है, फिर उन्होंने सादगी से ज़िंदगी को बसर किया और उनके जो मरगूब खाने थे
वो सारे बहुत हेल्दी फूड थे। तो अगर हम सादगी को अपनाएं, कोशिश करें कि अपने खानों में बैलेंस लाएं और उस तरीके से एक मुतदिल अंदाज में ज़िंदगी गुजारें, तो उम्मीद ये है कि इंशाल्लाह ओबेसिटी के जो प्रॉब्लम आजकल प्रेवलेंट है, क्योंकि फूड अवेलेबल है, खूब न्यूट्रिशियस फूड अवेलेबल है, कंफर्टेबल लाइफ है, लोग इतनी मेहनत नहीं करते, उनके पास गाड़ियां हैं, वॉक नहीं करते, लोगों के घरों में काम करने वाले लोग होते हैं, और एक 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 बहुत ज़्यादा सेडेंट्री लाइफ है, जिसकी वजह से जो है ना ये कॉन्ट्रीब्यूट कर रही है। तो इस चीज़ को भी जहन में रखने की ज़रूरत है कि अपने खाने पीने का ख्याल रखा जाए और अपने वेट का ख्याल रखा जाए। फिर इसी वेट के बढ़ने से और इसी सेडेंट्री लाइफ से जो हम देख रहे हैं कि यंग एज में लोगों को डायबिटीज़ हो रही है, और डायबिटीज़ इज़ रियली रियली रैम्पेंट इन आवर सोसाइटी, इन आवर कंट्री, कि 40 और 35 साल की उम्र में लोगों को शुगर बढ़ रही है, क्योंकि उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि जिस्म के अंदर बेनतहा जो है वो वेट हो गया है, चर्बी गलत जगहों पर जमा हो चुकी है, और उसकी वजह से जो है इंसुलिन जो बॉडी प्रोड्यूस करती है उसको रेजिस्टेंस मिल रही है, और उसकी वजह से ये हो रहा है कि जो हम खाना खा रहे हैं वो गलत किस्म का खाना खा रहे हैं, उसकी कंपोजिशन ठीक नहीं है, और उसकी वजह से डायबिटीज़ हो रही है। और डायबिटीज़ जो है ना इज़ वन ऑफ द वेरी वेरी सीरियस कंडीशन इन अ सेंस कि इट इज़ रियली द बेस ऑफ ऑल द ईविल। जितनी भी बीमारियां पैदा होती हैं उसको डबल या ट्रिपल उसकी जो है ना वो उसकी सीरियसनेस को बढ़ा देती है, अगर डायबिटीज़ भी हो। अगर किसी को हाई ब्लड प्रेशर है तो उसका अगर कोई समझ लीजिए किसी चीज़ के डेवलप होने में रिस्क 5% है, तो अगर उसको ब्लड प्रेशर के साथ डायबिटीज़ है तो वो 5 से 10 और 15% हो जाती है। तो डायबिटीज़ जो है ना रिस्क को कई गुना बढ़ा देती है। तो उसका उसका कंट्रोल करने का बेहतरीन तरीका यही है कि लाइफ स्टाइल से देखें कि आप क्या खा रहे हैं, किस तरह का फूड खा रहे हैं। तो हेल्थ एजुकेशन इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ मैनेजिंग डायबिटीज़ और ऑल द रिस्क फैक्टर्स जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ। फिर उसके साथ साथ ज़ाहिर है एक बहुत बड़ा एलिमेंट जो होता है और उन लोगों को और ज़्यादा ख्याल रखने की ज़रूरत है जिनके फैमिली में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं, कि अगर किसी के फादर को, इमीडिएट फैमिली के मेंबर को, कज़न्स को, भाइयों को, उनमें अगर इस तरह की डिजीज़ें जैसे कि हार्ट डिजीज़ या स्ट्रोक या डायबिटीज़ तो या हाई कोलेस्ट्रॉल फैमिली में बहुत ज़्यादा, तो उनको यंग एज में ये चीज़ें हो जाती हैं, तो उनको इस चीज़ के लिए और भी ख्याल रखने की ज़रूरत है कि वो अपनी सेहत के बारे में ख्याल रखें और उसकी रेगुलर चेकअप होती रहे, इन चीज़ों को देखा जाए, और इन चीज़ों को देखने के बाद उनको फौरन ट्रीट किया जाए। एक कंडीशन जो बहुत ज़्यादा प्रेवलेंट है जब आदमी थोड़ा सी उसकी एज ज़्यादा हो जाती है, यानी आदमी जब मैं कह रहा हूँ तो मेरे मतलब ख्वातीन और हजरात, तो वो फिर जो ये होता है कि जब सर्कुलेशन थोड़ी सी अफेक्ट होती है वेयर एंड टियर होने की वजह से, तो उसमें हार्ट की एक कंडीशन जो बड़ी कॉमन होती है ओल्ड एज में, उसको हम एट्रियल फिब्रिलेशन कहते हैं। इसका मतलब होता है कि हमारी जो हार्ट की जो रिदम है वो इररेगुलर हो गई, और ये भी एक बहुत बड़ा रिस्क फैक्टर है स्ट्रोक में, स्पेशली दोज वो लोग जिनकी उम्रें ज़रा ज़्यादा होती हैं, जो 70 साल की या उससे भी थोड़ी ज़्यादा हो जाए, तो उनमें ये कंडीशन बहुत ज़्यादा होती है। और ये जो है ना ये एक जिसको कहना चाहिए कि ये कंडीशन डेवलप होने का मतलब है कि स्ट्रोक तो फिर उनको हो गई होगा, ये कब होगा दैट इज़ द ओनली थिंग, और उनके लिए फिर एक प्रिवेंटिव ट्रीटमेंट मौजूद है। अगर वो डिटेक्ट हो जाए और वो ट्रीटमेंट शुरू कर दें तो फिर इंशाल्लाह उम्मीद यह है कि स्ट्रोक होने के चांसेस तकरीबन बहुत कम हो जाएंगे, अगर कम्प्लीटली जो है वो नार ख़त्म हो तो भी। तो ये तो एक छोटा सा ओवरव्यू मैंने आपको बताया कि किस तरह के कंडीशन में और लोगों में होते हैं। लेकिन एक चीज़ जो सबसे ज़्यादा है मैं वो ये है कि हमारा जो लाइफस्टाइल है, जो हम जिस तरीके से आजकल ज़िंदगी गुजार रहे हैं और जिस तरीके से हमने अपनी सेहत के बारे में बेपरवाही की हुई है, तो वो भी एक बहुत बड़ी वजह है हमारे अंदर मुख्तलिफ डिजीज़ को पैदा करना। और उसको हम ये भी कह सकते हैं कि लैक ऑफ हेल्थ एजुकेशन, अंडरस्टैंडिंग एंड इनसाइट, और स्ट्रेसेस इन लाइफ। ज़िंदगी बहुत स्ट्रेसफुल है, दिन सुबह से रात तक इंसान काम में लगा होता है, और जो फिर रात में सोने का वक्त आता है तो उस वक्त भी ये सोचता है कि अब कल के काम का क्या किया जाए, और अगर दोस्तों और रिश्तेदारों की महफिलों में भी बैठता है तो फिर यही बात करता है कि काम कैसा हो रहा है और काम किस तरह होगा,
और तुमने ये चीज कैसे खरीदी और तुमने ये चीज कैसे बनाई, और जो रिलैक्सेशन भी जो टाइम है वो भी जो है इन्हीं चीजों में और इन्हीं बातों में गुजर जाता है। तो जिंदगी के बारे में जो है वो थोड़ा सा मुख्तलिफ जाविया रखने की जरूरत है, और उसके बारे में मुख्तलिफ तरीके से सोचने की और अमल करने की जरूरत है। और अगर हमने वो नहीं किया तो ये जो स्ट्रेस है ये कंट्रीब्यूट करता है मुख्तलिफ डिजीजेस के अंदर। अब हम आगे चलते हैं कि जब किसी को स्ट्रोक होता है तो वो किस तरीके से उसकी अलामत जाहिर होती हैं। तो सबसे पहले जब मैंने बात की थी मिनी स्ट्रोक की, या जो छोटा स्ट्रोक होता है और जो एक वार्निंग साइन होती है, जिस तरीके से हार्ट अटैक के अंदर एंजाइना के सिम्टम्स होते हैं, इसी तरीके से स्ट्रोक के अंदर भी जो साइन होती है कि आदमी बात कर रहा है और एकदम से उसकी बात जो है ना वो समझ में ना आए और लगे कि वो जो है बात करने में स्ट्रगल कर रहा है, तो इसको हम कहते हैं कि जी आपको मिनी स्ट्रोक का हमला हुआ है। और फिर वो उसकी फिर थोड़ी देर बाद उसकी बात बिल्कुल ठीक हो जाती है, वो आराम से बात कर सकता है। तो ये एक वार्निंग साइन होता है, या जैसे एकदम से जो है चेहरा सुन हो गया एक तरफ से, या एकदम से एक तरफ से जो है चेहरा एक तरफ ढलक गया और फिर एकदम से ठीक हो गया, तो ये वार्निंग साइन होती है जिसको हम मिनी स्ट्रोक कहते हैं। और हम ये समझते हैं कि जब ये सिम्टम हो तो इसके चांसेस ये होते हैं कि विद इन 24 to 72 hours अगर हमने ट्रीटमेंट नहीं की तो अबाउट 10 to 15% विल हैव एमिनेंटली स्ट्रोक। तो ये वजह है कि इन डेवलप कंट्रीज में हमने रोज़ाना हम TIA क्लिनिक्स करते हैं, जिसमें जो भी किसी भी पेशेंट को इस तरह की अलामत हो तो उसको हम फौरन देखते हैं और फौरन हम जो है ना उनकी ट्रीटमेंट शुरू करते हैं, उनको इन्वेस्टिगेट करते हैं। और अगर उसमें कोई ऐसी कंडीशन होती है जिसके अंदर कोई सर्जिकल इंटरवेंशन की ज़रूरत होती है तो वो भी हम करते हैं। तो ये अलामत होती हैं मिनी स्ट्रोक की कि एकदम से इसको हम इस ABCD स्कोरिंग भी करते हैं, और इसको हमने पब्लिक को समझने के लिए हमने एक सिनोनिमन याद किया जिसको हम कहते हैं फास्ट, कि अगर कोई बात कर रहा है और उसके फेस में आप फर्क देखें जिसको हम कहते हैं फेशियल एसिमेट्री, अगर तो किसी आदमी कोई बात कर रहा है और उसका जो है आर्म या उसका लिम जो है वीक हो जाए, या अगर कोई इसकी स्पीच अफेक्ट हो जाए, तो ये सिम्टम अगर हो तो देन इट्स अ टाइम टू कॉल, वी कॉल इट फास्ट एंड इट्स अ मिनी स्ट्रोक या स्ट्रोक की अलामत होती हैं। और ABCD स्कोरिंग इसी तरह होती है कि आपकी एज क्या है, आपका ब्लड प्रेशर क्या है, आपको क्लिनिकल साइंस क्या डेवलप हुए हैं, अगर आपको डायबिटीज़ भी नहीं हुई है, और अगर ये सारे स्कोर GP देखता है कि ये 4 से ज़्यादा हैं तो ये फिर अर्जेंट कंडीशन है और आपको TIA क्लिनिक में देखना चाहिए, और आपका इमीडिएट CT स्कैन होना चाहिए, आपको फ़ौरन जो है वो एंटीप्लेटलेट ट्रीटमेंट यानी एस्पिरिन पे आपको देनी चाहिए, और कोशिश करनी चाहिए कि और भी जो रेलेवेंट रिस्क फैक्टर्स हैं उसको फ़ौरन ट्रीट किया जाए, और पेशेंट को जो है बहुत क्लोजली मॉनिटर किया जाए इन द नेक्स्ट कपल ऑफ मंथ्स, ताकि जो है हम स्ट्रोक को प्रिवेंट कर सकें। जैसे मैंने आपको बताया कि मेरी बात का जो सारा एम्फेसिस है वो यही है कि स्ट्रोक को बचाया कैसे जाए, क्योंकि स्ट्रोक होने की सूरत में इट्स अ बैड न्यूज़, और उसकी वजह से आप ये समझ लें कि इतनी माजूरी होती है इंसान को और उसके आसपास के रिश्तेदारों को बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है कि ज़िंदगी एक मुश्किल मरहला बन जाती है। अब अगर किसी को स्ट्रोक की अलामत आ रही हैं या अभी उसको स्ट्रोक नहीं हुआ है लेकिन मिनी स्ट्रोक हुआ है, तो उसको क्या करना चाहिए ऐसी सूरत में? ऐसी सूरत में तो जैसे कि मैंने पहले आपको बताया कि इमीडिएट डॉक्टर को देखा जाए, तो डॉक्टर ऐसी सूरत में मैंने जैसे आपको बताया कि सबसे पहले तो आपको ये बताया कि भाई अगर तुम काम कर रहे हो, अगर तुम किसी एम्प्लॉयमेंट में हो, तो अभी ऐसा करो कि ब्रेक ले लो, 1-2 हफ्ते, 3 हफ्ते का ब्रेक ले लो, लेट्स सॉर्ट आउट थिंग्स फर्स्ट, फिर उसके बाद जो है ना अपने काम पे वापस जाओ और अपने एम्प्लॉयर को बता दो कि भाई देखो अभी मेरी तबीयत ठीक नहीं है और मुझे कुछ टाइम आउट दो। तो सबसे पहले तो काम ये करें आप कि यू टेक अ ब्रेक। दूसरी चीज़ ये करें कि जो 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 रिस्क फैक्टर्स हैं जैसे कि मैंने आपको बताया, वो सारे रिस्क फैक्टर्स उसी वक्त डायग्नोस होते हैं जब उनको इन्वेस्टिगेट किया जाए। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है कि जब डॉक्टर को देखा जाए तो वो सबसे पहला काम तो ये करेगा कि वो देखेगा कि भाई आपके जो ब्लड इन्वेस्टिगेशन हैं वो सब नॉर्मल हैं, आपकी किडनी, आपका लिवर, आपका थायराइड सब ठीक से काम कर रहा है, आपका कोलेस्ट्रॉल जो है वो सर्टन लेवल, हम जो एडवाइस करते हैं यहाँ पे मिली मोल में हम कोलेस्ट्रॉल को मेजर करते हैं
और हमारे पास ये कोई भी स्ट्रोक्स जिसको अगर मिनी स्ट्रोक हुआ है और अगर उसका कोलेस्ट्रॉल लेवल अबव 3.5 है और उसका ट्राइग्लिसराइड अबव 1 है तो इट शुड बी ट्रीटेड. तो इसका मतलब ये है प्रैक्टिकली कि एवरीबडी हु डेवलप अ मिनी स्ट्रोक शुड बी ऑन सम फॉर्म ऑफ ट्रीटमेंट फॉर हाई कोलेस्ट्रॉल. सिमिलरली आप शुगर देखी जाए, नॉर्मल लेवल जो है शुगर बड़ा मिसकंसेप्शन है अनफॉर्चुनेटली, चूंकि एक कंसिस्टेंसी नहीं है सिम्टम सिस्टम में, तो होता ही है कि हर लैब की जो है ना डिफरेंट रिजल्ट्स होते हैं पाकिस्तान में और बड़े शहरों में, और बड़ा कंफ्यूजिंग है हेल्थ एजुकेशन में कि ये समझाना कि भाई कौन सा जो है ना शुगर लेवल आपको मेंटेन करना है. लेकिन इसका तरीका यह है कि इसका तरीका यह है कि आप जो है वो एक मेजरमेंट में आपको बता देता हूँ, वो 4 to 6 मिलीमोल है और 1 मिलीमोल आई थिंक उसको आप कन्वर्ट कर लें तो उसके लिहाज से आप अगर आपको मिलीग्राम में भी हो रहा है तो उस लिहाज से आप देख लें कि तो. बट मेरी एडवाइस ये है कि कोई भी शुगर अगर अबव 6 होता है तो उसको मैं एज अ डायबिटीज कंसिडर करता हूँ. 6 के ऊपर को मैं डेफिनेटली ट्रीटमेंट टैबलेट की सूरत में तो नहीं दूंगा, लेकिन उसको डाइटरी एडवाइस ज़रूर दूंगा, उसकी रेगुलर शुगर मॉनिटरिंग भी करूँगा. उसके अलावा ये कि अगर तो शुगर जो है अबव 8 है तो देन इट शुड बी ट्रीटेड. लेकिन उसमें डिफरेंट फिजिशियंस के डिफरेंट अप्रोच हो सकती है, लेकिन डेफिनेटली इफ द शुगर इज अबव 6 देन वी नीड टू बी केयरफुल कि भाई डायबिटीज़ का हमें ख़तरा है और अगर हमने खाने पीने में एहतियात नहीं की और शुगर इससे बढ़ी तो फिर हमें टैबलेट्स लेनी होगी. सिमिलरली इन्वेस्टिगेशन में जो बड़ी अहम इन्वेस्टिगेशन 3-4 जो हम स्ट्रोक पेशेंट्स में करते हैं वो ये कि हम सबसे पहले तो उसकी ECG करते हैं. अगर उसको मिनी स्ट्रोक हुआ है और सिम्टम्स उसको रिकरेंट हो रहे हैं तो CT स्कैन ब्रेन करना ज़रूरी है. CT स्कैन ब्रेन इज नॉट अ वेरी सेंसिटिव इंडिकेशन इन एक्यूट सिचुएशन उस, लेकिन अगर एक्यूट सिचुएशन है तो ये ज़रूरी है कि एस्पिरिन देने से पहले CT स्कैन कर लें ताकि अगर कोई ब्लीडिंग हुआ है, क्योंकि ब्लीडिंग फौरन नज़र आ जाएगी CT स्कैन में. लेकिन अगर आप समझते हैं कि मिनी स्ट्रोक है और इतनी सेंस ऑफ अर्जेंसी नहीं है कि 24 घंटे और या एक दो दिन आगे पीछे हो जाए तो उससे पेशेंट पे असर पड़ेगा नहीं पड़ेगा, तो फिर MRI स्कैन इज़ द बेस्ट इन्वेस्टिगेशन. इट कैन गिव यू मोर डिटेल इंफॉर्मेशन और इसकी बेसिस पे आप पेशेंट को सही तरीके से एडवाइस कर सकते हैं, मैनेजमेंट कर सकते हैं और आपका मैनेजमेंट प्लान जो है उसकी इंटेंसिटी भी जो है वो अकॉर्डिंगली हो सकती है जिस तरीके से आपका CT स्कैन ब्रेन होगा. फिर इसके अलावा हार्ट की कंडीशन को भी देखना ज़रूरी है, स्पेशली कि हार्ट का साइज बढ़ा हुआ तो नहीं है, तो उसके लिए चेस्ट एक्सरे कराना ज़रूरी है, ECG भी कराना ज़रूरी है. ECG के अंदर आपको एट्रल फिब्रिलेशन, हार्ट साइज या हार्ट के अंदर कोई भी जो प्रॉब्लम है वो नज़र आएगी. उसके अलावा एक इन्वेस्टिगेशन जो स्पेसिफिकली अपार्ट फ्रॉम द ब्रेन स्कैनिंग के जो हम करते हैं स्ट्रोक सफरर में वो है स्कैनिंग ऑफ द नेक, कैरोटिड आर्टरीज. और होता यह है कि कैरोटिड आर्टरीज के अंदर जो है नैरोइंग हो जाती है और फिर वहाँ से जो है जो स्ट्रोक की प्रेजेंटेशन की जो एक जो सबसे बड़ी जो उसके पीछे एक मैकेनिज्म है वो ये है कि क्लॉट जो है ना वो जाके छोटी आर्टरीज को ब्लॉक कर देता है ब्रेन के अंदर, और वो क्लॉट ओरिजिनेट होता है मुख्तलिफ जो प्लाक्स होते हैं बॉडी के अंदर जो वेयर एंड टेयर एंड चर्बी के जमा होने से, शुगर के जमा होने से, हाई ब्लड प्रेशर के होने से जो जो छोटे छोटे जो है वो नैरोइंग हो जाती है, वहाँ से वो टूटते हैं और वहाँ से जाकर वो छोटी सी आर्टरीज होती हैं ब्रेन की उनमें जाके वो फंस जाते हैं, वो उसको ब्लॉक कर देते हैं और फिर वो छोटा सा हिस्सा जो है वो ब्रेन का वो काम करना बंद कर देता है, वो जो है वो कम्प्लीटली उस जो है अफेक्ट होता है, फिर उसमें फंक्शन रिगेन नहीं हो सकता. तो ये जब सिम्टम ये जो जो ओरिजिन है क्लॉट का वो कैरोटिड आर्टरी से ज़्यादा कॉमन है स्ट्रोक पेशेंट के अंदर, तो हम उसकी देखते हैं सर्कुलेशन और हम देखते हैं कि उसके अंदर फ्लो जो है वो किस तरह से जा रहा है वहाँ से, और अगर वहाँ पे नैरोइंग है तो नॉर्मली जो है नैरोइंग हम ये कहते हैं कि अबव 70%, और अगर वो बायलैटरल है तो फिर तो डेफिनेटली आप उसको ट्रीट करें
अगर तो वो यूनिलैटरल है तो वी कैन स्टिल कीप एन आई ऑन इट, लेकिन अगर अबव 70% नैरोइंग है और पेशेंट को जो है वो रिकरेंट TIAs हो रहे हैं तो फिर उसको ट्रीट करना ज़रूरी है. अगर हम उसको ट्रीट नहीं करेंगे तो ये इटसेल्फ इज़ अ वेरी बिग रिस्क फैक्टर है. अब ये तो हमने ने एक छोटा सा ओवरव्यू आपको जो है वो इन्वेस्टिगेशन का बता दिया. अब हम ट्रीटमेंट एस्पेक्ट की तरफ आते हैं कि अगर किसी पेशेंट को रिकरेंट TIAs हो रहे हों या स्ट्रोक हो गया हो तो हम उसको किस तरह से ट्रीट करेंगे. तो सबसे पहले चीज़ जो मैंने आपको बताई कि जो मोस्ट होल मार्क ऑफ इन्वेस्टिगेशन है वो जो है वो CT स्कैन ब्रेन है. आप CT करा कर ये देखना चाहते हैं कि पेशेंट को कोई हेमरेजिक स्ट्रोक तो नहीं हुआ है, क्योंकि स्ट्रोक जो है वो दो तरह के होते हैं. एक तो अगर उसकी नसें फट जाएं तो वो तो हेमरेजिक स्ट्रोक है, लेकिन दूसरा स्ट्रोक जो होता है वो आर्टरीज के बंद हो जाने की वजह से होता है. और आर्टरी के बंद होने हो जाने की वजह से जो स्ट्रोक होता है उसको हम ट्रीट कर सकते हैं अगर हम उसको विद इन 4 hours हम ट्रीटमेंट दे दें. और ये जो है आजकल एक नई ट्रीटमेंट है जो कि जिसको हम क्लॉट बस्टर ट्रीटमेंट करते हैं कहते हैं, या हम जिसको जो है वो जिसको हम थ्रम्बोलिसिस भी यहाँ पे मेडिकल टर्म में कहते हैं, तो वो उसी वक्त ट्रीट हो सकती है अगर आप विद इन 4.5 hours जो है हॉस्पिटल पहुँच जाए और आपका CT स्कैन ब्रेन हो जाए और CT स्कैन ब्रेन हमें सेफली बता दे कि हेमरेज नहीं है, तो फिर क्लॉट बस्टर ट्रीटमेंट दी जा सकती है. तो ये चीज़ जो है बड़ा ज़रूरी है कि जो भी स्ट्रोक सफरर हैं उनको ये पता होना चाहिए कि जैसे ही उसकी अलामत ज़ाहिर हों इमीडिएटली आपका काम है कि आप हॉस्पिटल की तरफ जाएँ और किसी ऐसे हॉस्पिटल की तरफ जाएँ किसी आप बड़े शहर में रहते हैं कि जहाँ पर जो है ना थ्रम्बोलिसिस या स्ट्रोक ट्रीटमेंट की स्पेशलिटी हो. और वाइल यू आर इन द प्रोसेस ऑफ गोइंग टूवर्ड्स द हॉस्पिटल ये आपको डेफिनेटली ये मैं एडवाइस करूँगा कि हॉस्पिटल को आप रिंग करके बता दें कि भाई मैं इस तरह के पेशेंट को लेके आ रहा हूँ और उसको ये अलामत हैं और मुझे लगता है कि इसको स्ट्रोक हो गया, ताकि वो बिल्कुल ही विजिलेंटली तैयार हों और वो इमीडिएटली जो है आपके आने का इंतज़ार करें और आपको फ़ौरन CT स्कैन कराएं, फ़ौरन इन्वेस्टिगेशन कराएं, इमीडिएट अटेंशन दें ताकि आपका वक्त कम से कम ज़ाया हो और विद इन 4 hours के अंदर आपको जो है ना वो थ्रम्बोलिटिक ट्रीटमेंट दे दी जाए. अगर तो वो थ्रम्बोलिटिक ट्रीटमेंट दे दी तो चांसेस कंप्लीट रिकवरी के बहुत हाई हैं और कोई जी रेजिडुअल डिसेबिलिटी या माजूरी के चांसेस जो है ना वो अगर समझ लें कि अगर किसी को होने हैं 100% तो वो उसके रिस्क रिड्यूस होके ऑलमोस्ट 15-16% रह जाते हैं. तो उसका मतलब यह है कि इस गेम चेंजिंग ट्रीटमेंट. और हम इस ट्रीटमेंट को इस तरह से भी कहते हैं कि टाइम इज़ ब्रेन, एवरी मिनट जो आफ्टर स्ट्रोक या के जो गुजर रहा है वो जो है ना इट कॉस्ट द ब्रेन टिश्यू. और अगर हम उसको इमीडिएटली जो है ना वो अटेंशन ना दें तो फिर चांसेस यही हैं कि जो भी ब्रेन को डैमेज होगा वो इरिवर्सिबल होगा और जो भी माजूरी पैदा होगी फिर हम उसको विद इन एलिमेंट ही मैनेज कर सकते हैं. उसको फर्दर इम्प्रूव करना बैक टू नॉर्मल विल बी डिफिकल्ट इफ इट्स नॉट इम्पॉसिबल. तो ये एक बहुत बड़ा जो है ना मैसेज मैं देना चाहता हूँ ये नई ट्रीटमेंट का कि क्लॉट बस्टर ट्रीटमेंट इज़ अवेलेबल एंड स्ट्रोक सफरर जो हैं अगर उनको इमीडिएटली उसकी रियलाइजेशन होती है तो वो फ़ौरन हॉस्पिटल की तरफ जाएं और हॉस्पिटल को बिफोर हैंड इन्फॉर्म कर दें कि हम आ रहे हैं ताकि वो तैयार हों, आपका इमीडिएट CT स्कैन हो, इमीडिएट आपकी ब्लड इन्वेस्टिगेशन हो, इमीडिएटली आपके ब्लड प्रेशर और चीज़ें देखी जाएँ, उन सबको मैनेज किया जाए और आपको क्लॉट बस्टर ट्रीटमेंट दी जाए. लेकिन तो अगर इफ़ यू हैव मिस्ड द बोट, इफ़ यू हैव कॉन्टेक्टेड द मेडिकल टीम you know after passing the critical time 4-5 hours baad ya 1-2 days ke baad aate hain ya waqt guzarne ke baad jaate hain ya kya phir you are not a suitable patient for clot buster treatment kyunki bahut sare patient aise hain ki jo ke waqt pe pahunch to jate hain lekin wo suitable nahi hote hain clot buster treatment ke ya thrombolysis ke to phir aisi surat mein phir hum un patients ko agar unko bleeding nahi hai brain mein
तो फिर हम उनको हाई डोज ऑफ एस्पिरिन देते हैं. नॉर्मली उनको एस्पिरिन जो है वो 300 मिलीग्राम हम देते हैं, और जो कि 14 डेज तक देते हैं. और फिर उसके बाद आफ्टर 14 डेज, क्योंकि रिस्क पीरियड बहुत हाई होता है, पेशेंट की जो ब्लड जो होते हैं उनमें गुठलियाँ बनाने की बहुत ज़्यादा टेंडेंसी होती है, और ये जो 14 डेज का पीरियड है क्रिटिकल है, तो इसमें हम बहुत एग्रेसिवली ट्रीट करते हैं, हाई डोज ऑफ एस्पिरिन देते हैं 14 डेज. और फिर उसके बाद जो है ना हम एस्पिरिन को रिड्यूस कर देते हैं. और नॉर्मली मेरी प्रैक्टिस यह है कि इंस्टेड ऑफ एस्पिरिन आई स्टार्ट पीपल ऑन क्लोपिड्रोगेल, लेकिन अगर क्लोपिड्रोगेल अवेलेबल नहीं है तो आप 75 मिलीग्राम एस्पिरिन भी दे सकते हैं, एंड इंशाल्लाह इट विल प्रोवाइड द सेकेंडरी प्रिवेंशन ऑफ फर्दर स्ट्रोक. एक चीज़ जो इस मौके पे मुझे जो बतानी ज़रूरी है आपको वो ये कि एक दफ़ा अगर किसी को स्ट्रोक हो गया है तो उसके चांसेस दूसरे स्ट्रोक होने के बहुत ज़्यादा होते हैं, कई फोल्ड होते हैं. तो ये भी होता है कि बहुत सारे लोगों को अल्लाह ताला की मेहरबानी से जो स्ट्रोक होता है उसमें इतनी माजूरी पैदा नहीं होती, और वो फिर बेफिक्र हो जाते हैं कि अब जो है ना अब तो सब ठीक हो गया है और अब दवाएँ भी ले रहा हूँ तो अब जो है चांसेस यही हैं कि अब ये प्रॉब्लम नहीं होगी. लेकिन इस चीज़ को जहन में रखना चाहिए कि आप आम लोगों के मुकाबले में अगर किसी को खुदा ना करे स्ट्रोक हो गया तो उसका रिस्क जो है ना कई फोल्ड ज़्यादा होता है दूसरे स्ट्रोक होने का, तो उसकी स्ट्रोक प्रिवेंशन जो है ना इज़ मोर एक्यूट एज कम्पेयर टू नॉर्मल पॉपुलेशन जिनके अंदर रिस्क फैक्टर्स हैं. तो उनको इस चीज़ के लिए ज़्यादा ख्याल रखना चाहिए कि सब्सिक्वेंट उनका जो मेडिकल असेसमेंट है और उनके फॉलोअप्स है बहुत क्लोजली हो, और उनकी थोड़ी सी भी जो माइनूट अप एंड डाउन जो होता है रिस्क फैक्टर्स में उसको और एग्रेसिवली ट्रीट करने की ज़रूरत है. फिर इसके बाद जैसे मैंने रिस्क फैक्टर्स के बारे में आपको बताया कि कोलेस्ट्रॉल जो है वो ट्रीट करना चाहिए, अगर तो अबव 3.5 है या ट्राइग्लिसराइड अबव 1 है तो दे शुड बी वन ऑफ द स्टैटिंस, बहुत सारी अवेलेबल हैं. और उसके बाद जो तीसरा जो सबसे इम्पॉर्टेंट जो रिस्क फैक्टर मैं आपको पहले बता चुका हूँ, हाई ब्लड प्रेशर, उसकी ट्रीटमेंट रेडियली अवेलेबल है. टारगेट ब्लड प्रेशर स्ट्रोक के अंदर जो है मैं नॉर्मली 145-85 मिलीमीटर मर्करीज मेरा टारगेट है होता है, और मैं एडवाइस करता हूँ कि इससे ज़रा सा भी बड़ा हो तो उसको आप फ़ौरन ट्रीट करें. और सिमिलरली जो है वो शुगर सॉरी अगर डायबिटिक पेशेंट है तो फिर हमारा टारगेट ब्लड प्रेशर इवन फर्दर लो हो जाता है कि 135-85. तो इसका मतलब यह है कि वी आर वेरी एग्रेसिव इन ट्रीटिंग रिस्क फैक्टर्स इन स्ट्रोक सफरर्स. एंड प्रैक्टिकली अगर आप लेमैन टर्म में कहें तो वी आर स्टार्ट ट्रीटिंग नॉर्मल कोलेस्ट्रॉल एंड नॉर्मल ब्लड प्रेशर इन अ वे कि लोअर द बेटर इज द अप्रोच. तो ये तो जाहिर है जो चीदा रिस्क फैक्टर्स हैं, लेकिन एक जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ समझने की जो न्यूर ट्रीटमेंट में है वो एट्रल फिब्रिलेशन है कि एट्रल फिब्रिलेशन की जो ट्रीटमेंट है उसमें हम ब्लड थिनिंग मेडिकेशन देते हैं. एस्पिरिन भी ब्लड थिनर है लेकिन इससे भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग मेडिकेशन हम एट्रल फिब्रिलेशन में देते हैं, जिसमें हम एट्रल फिब्रिलेशन के हार्ट रेट को कंट्रोल करने के साथ साथ एंटीकोगुलेंट हम उसको कहते हैं, और उसमें वॉरफ्रिन जो है वो बहुत कॉमनली यूज होती थी एक ज़माने में, लेकिन अब वो ज़माना आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म हो रहा है और हम जो है वो नई मेडिकेशन की तरफ आ रहे हैं जिसके मुख्तलिफ नाम है, जिसको हम नोएक्स भी कहते हैं, डोएक्स भी कहते हैं, कि नोएक्स का मतलब है न्यूअर ओरल एंटीकोगुलेंट एजेंट, और उसकी 4-5-6 मेडिकेशंस अवेलेबल हैं जो बड़ी फ्रीक्वेंटली यूज होती हैं. और उसका एडवांटेज ये है कि उसमें आपकी रेगुलर ब्लड मॉनिटरिंग की ज़रूरत नहीं होती है, और सम ऑफ द मेडिकेशन के अंदर वेरियस रिस्क जो वॉरफ्रिन के साथ अटैच हैं वो ये न्यूअर ओरल एंटीकोगुलेंट के साथ नहीं होते. लेकिन इन सब चीज़ों के साथ साथ जो है कोई भी ट्रीटमेंट इफेक्टिव नहीं होती है अगर तो लाइफस्टाइल नहीं चेंज होता है, लोग अगर हेल्थियर लाइफस्टाइल की तरफ नहीं जाते हैं. अगर डायबिटिक पेशेंट हैं और एक हाथ से तो आप डायबिटिक ट्रीटमेंट ले रहे हैं और दूसरे हाथ से आप वही अपने खाने आपके चल रहे हैं, वही दावतें चल रही हैं, वही आपके शुगर चल रही है, तो फिर डायबिटिक को कंट्रोल करना इम्पॉसिबल हो जाता है. और हम ये देखते हैं कि आहिस्ता आहिस्ता एक के बाद दो टैबलेट, दो के बाद तीन टैबलेट, तीन के बाद चार, और फिर इवेंचुअली लोग इंसुलिन पे आ जाते हैं, कॉम्प्लिकेशन होती है, रीनल फेलियर हो जाता है, डायलिसिस पे आ जाते हैं, लेकिन लाइफस्टाइल नहीं चेंज होता है. तो ये समझने की ज़रूरत है
बदकिस्मती से अगर ये डिजीजेज हो जाएं तो फिर आपको लाइफस्टाइल बहुत ड्रास्टिकली चेंज करने की ज़रूरत है, चीज़ों के बारे में बहुत सख्त करने की ज़रूरत है। एंड आपके जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनको भी इस चीज़ की समझने की ज़रूरत है कि अगर आप किसी के घर जाते हैं, कोई दावत करता है, तो वो इंसिस्ट ना करें कि नहीं जी ये तो हमने बड़ी मेहनत से बनाया और आपके लिए बनाया और आप इसे खाएं, जबकि आदमी कह रहे हैं कि देखें जी मेरे मेरी सेहत के लिए ये चीज़ ठीक नहीं है। तो आप भी उसको समझने की कोशिश करें और ट्राई नॉट इंसिस्ट के, और ना डोंट फील के यू आर हर्ट के आपके मेज़बान, आपका जो आपका मेहमान जो है वो आपको ओब्लाइज नहीं कर रहा है। तो ये एक मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है, उम्मीद है कि इससे आपको जो है वो एक गुड अंडरस्टैंडिंग स्ट्रोक के बारे में हो गई होगी, उसकी मैनेजमेंट के बारे में होगी होगी, उसकी अंडरस्टैंडिंग के बारे में होगी। ये एक वास्ट टॉपिक है, इस पर बहुत सारे हर फैक्टर के ऊपर बहुत डिटेल डिस्कशन हो सकती है, लेकिन एक दरिया को कूजे में बंद करने की कोशिश की है मैंने। आपके सवाल भी अगर कोई हो सिलसिले में तो आप कर सकते हैं। उसके अलावा एक नेक्स्ट टॉपिक इंशाल्लाह जो मैं नेक्स्ट वीक में करूँगा कि वंस अनफॉर्चुनेटली किसी को स्ट्रोक हो गई है और उसके अंदर अगर माजूरी उसको पैदा हो गई है तो फिर किस तरीके से हम उस स्टेज पे जो ना हम क्या ट्रीटमेंट दे सकते हैं, हम क्या उसको मैनेज कर सकते हैं कि जो डैमेज लिमिटेशन है। और एक जो हमारे दीन की सबसे बड़ी जो हमें तालीम है वो ये कि कभी भी जो है ना इंसान उम्मीद को ना छोड़े और अल्लाह की ज़ात से जो है ना उसकी वाबस्तगी रहे कि नहीं जी अब तो क्या मकसद है, अब तो ना चल सकते हैं, ना फिर सकते हैं, ना बात कर सकते हैं, तो इट्स द एंड ऑफ द स्टोरी। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए, देर इज़ ऑलवेज उम्मीद है, अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि वह चीज़ों के अंदर और जो प्रोसेस और जो दवा मौजूद है उसके अंदर वो बरकत डालेगा कि बेहतरी हो जाए। तो एक कॉन्स्टेंट स्ट्रगल को जारी रखना है। तो इंशाल्लाह नेक्स्ट जो हमारी टॉक वीक में जो टॉक होगी वो रिहेबिलिटेशन के बारे में होगी कि हम किस तरीके से अगर किसी को खुदा ना करे स्ट्रोक हो जाता है और माजूरी हो जाती है तो हम उसको किस तरीके से मैनेज कर सकते हैं। तो थैंक यू वेरी मच एंड उम्मीद है कि अगर कोई क्वेश्चन होगा तो यू आर मोर देन वेलकम। खैर आसिफ आलम, आपने वाकई वो काफ़ी बड़ी चीज़ को आसानी से एक्सप्लेन कर दिया है। मैं जब लोग क्वेश्चन सोच रहे हैं तो एक तो मैं एक चीज़ को रिपीट कर दूं, आपने फास्ट कहा था तो लोगों के लिए यानी इस वर्ड को याद रखना भी आसान होगा कि फास्ट जो है वो फेशियल एसिमेट्री, मतलब अगर आपका चेहरा जो है वो चेंज होना शुरू हो जाए या उसमें एक तरह से एसिमेट्री आ जाए, और आम अगर आपके हाथ जो है उसके अंदर जो है किसी किस्म की वीकनेस आ जाए, लेग में वीकनेस आ जाए, स्पीच में कोई प्रॉब्लम आना शुरू हो जाए, तो आखिर में टी जो है वो टेलीफोन के लिए है। यानी यहाँ के ममालिक में आप टेलीफोन करते हैं एम्बुलेंस वालों को, लेकिन वहाँ पे आपको हॉस्पिटल की तरफ रश करना होगा। तो फास्ट एक आसान लफ्ज है याद रखने के लिए। दूसरा, इन्होंने मिलीमोल्स का जिक्र किया था, तो 1 मिलीमोल इज इक्वल टू 18 mg/dL, तो 72 to 108 mg/dL जो है वो ग्लूकोज का लेवल जो है वो होगा अगर कहीं पे मिलीग्राम के अंदर इसको मेजर किया जाता है। और जहाँ पे एक सवाल है आखिर में कि हॉस्पिटल जाने से पहले आसिफ अगर कोई मरीज को कोई ट्रीटमेंट दी जा सकती है जिससे उसको यानी स्ट्रोक की फर्दर डिले किया जा सके या उसको रिहेबिलिटेट करने में बाद में आसानी हो सके व्हाइल ट्रांसपोर्टिंग टू द हॉस्पिटल। इसमें मतलब ये है कि इसमें थोड़ा सा रिस्क भी है, क्योंकि होता ही है कि मेरी अपने ज़ाती तजुर्बे में ये बात आई है कि बाज़ औक़ात हमें सरप्राइज होती है जब हम सीटी स्कैन करते हैं कि हमें हेमरेज नज़र आता है। तो मेजॉरिटी ऑफ द 80% ऑफ द केसेस जो है ना वो गुठलियाँ होती हैं। तो अगर गुठलियाँ हैं तो बेहतर तो यही है कि आप इमीडिएटली 300 mg ऑफ एस्पिरिन दे दें अगर घर में दे सकते हैं तो। लेकिन इसमें एक मेजर्ड रिस्क है जो आप लेते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि अगर तो आप कोई ऐसी बहुत सीरियस प्रेजेंटेशन नहीं हुई कि आदमी फौरन उसका लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस हो गया है या बहुत ज़्यादा उसकी वीकनेस डेवलप हो गई है, अगर अगर तो उसको बात करने में थोड़ी तकलीफ हुई और एकदम से बेहतर हो गया या हाथ में एकदम सुन हुआ या हाथ में एकदम वीकनेस हुआ वो ठीक हो गया, तो मेरा ख्याल है इमीडिएटली 300 mg ऑफ एस्पिरिन अगर आप दे दें बिफोर सीटी स्कैन तो मेरा ख्याल इसमें कोई हर्ज नहीं है। और इसमें चांसेस ये हैं कि अगर कोई इमिनेंट स्ट्रोक होने वाला है नेक्स्ट कपल ऑफ आवर्स तो उसको आप अवॉइड कर सकते हैं। तो ये एक एडवाइस डेफिनेटली होगी, लेकिन ये एक मेजर्ड रिस्क है, क्योंकि अगर तो हैमरेज हो गया है पेशेंट को
तो यू आर गोइंग टू मेक इट फर्दर वर्स, लेकिन इसके चांसेस कम है. अगर तो बिल्कुल तो आप नहीं रूल आउट कर सकते. इवन बीइंग अ डॉक्टर मैं नहीं कह सकता कि मैं कंप्लीटली रूल आउट कर सकता विदाउट सीटी स्कैन, लेकिन चांसेस यही है कि 80% ऑफ द केसेस में जो कॉज है वो गुठलियां ही होती हैं, और जो मिनी स्ट्रोक के जो सिम्टम्स हैं उसमें चांसेस ज्यादा यही होते हैं कि वो क्लॉट होंगे. तो 300 मिलीग्राम ऑफ एस्पिरिन अगर आप इमीडिएटली दे दें बिफोर गोइंग टू द हॉस्पिटल इट कैन हेल्प. तो इसके अलावा एक चीज़ और जो हमारे माशरे में बहुत कॉमन है कि हमें जो भी प्रॉब्लम्स होते हैं, बीमारियां होती हैं, उसके लिए हम डॉक्टर के पास जाने की बजाय अपने हमसाए, अपने दोस्त, अपने घर वालों से मशवरा करते हैं. तो वो मैं कई दफ़ा इस चीज़ को एम्फसाइज कर चुका हूँ, क्योंकि इस वेबिनार का पर्पज़ ही जो है वो पब्लिक एजुकेशन है कि प्लीज़ आप डॉक्टर से मशवरा करें इस बीमारी के बारे में, आपस में डिस्कस ना करें कि मुझे ये हुआ तो मैं क्या करूँ. क्योंकि उसमें मैं आपको एक बहुत छोटी सी मिसाल देता हूँ कि एक साहब जिनको अब स्ट्रोक हो चुका है, मतलब हमारे रिश्तेदार हैं, उनकी वालदा की तबीयत खराब हुई थी, उन्होंने पानी में नमक डाल के पी लिया. अच्छा, वो कहते हैं उसकी तबीयत उनकी ठीक हो गई. तो मैंने जब उनको देखा तो मैंने कहा आपने क्या किया था जब तबीयत खराब हुई थी? कहते हैं मैंने भी नमक घोल के और ज्यादा घोल के पी लिया था. तो मैंने उनका जब ब्लड प्रेशर देखा उसका तो वो 200/130 के करीब था. वो Absolutely. तो कहने का मतलब ये है कि यानी ये जो यानी घरेलू टोटके होते हैं ना, उनको कोशिश करें अवॉइड करने की. इस तरह की चीजें तो बिल्कुल ही यानी अपने आप को जिसे कहते हैं सुसाइडल हैं कि पानी में नमक घोल के पी लिया. कि जो उनकी तबीयत ठीक हो गई थी तो मैंने भी पी लिया, मेरी तबीयत भी उम्मीद है कि ठीक हो जानी चाहिए थी, लेकिन ठीक नहीं हुई वो. तो बहरहाल, तो कोई क्वेश्चन कोई कमेंट्स इसके ऊपर हो तो जरूर आप करें, क्योंकि हमारे पास अभी टाइम है. और जी जहाँ पे आजकल कोविड का दौर दौरा है, तो यहाँ पे मैं एक चीज बताता चला इस मौके पे कि वैक्सीनेशन से आप लोग कम्प्लीटली इम्यून नहीं होते हैं. बारह ये चीजें मेरी नॉलेज में भी आ रही हैं, और मेरे ख्याल से हमारे जो दीगर मेडिकल से रिलेटेड प्रोफेशन से लोग हैं उनको भी आ रही होगी कि इम्यूनाइजेशन के बावजूद भी कोविड की इन्फेक्शन हो रही है. तो आप लोग अपना जो सिंपल मेजर्स हैं कि हाथ को धोना, चेहरे को मास्क से कवर करना, सोशल डिस्टेंसिस रखना, ये बरकरार रखें. अपने आप को बिल्कुल ये प्रिज्यूम ना करें कि आप जो है इससे इम्यून हो चुके हैं, बल्कि जब ये डेल्टा वेरिएंट जो इंडियन वेरिएंट है जब से आया है तो उसकी इन्फेक्टिविटी ज़्यादा है अब तक जो सामने आई है चीज़ें. तो इसलिए इस बारे में ख़ास ख्याल रखें कि आप अपने आप को उसी तरह ट्रीट करें जैसे अब से आप 3 महीने 4 महीने पहले कर रहे थे. इम्यूनाइजेशन आपको बिल्कुल अभी इस बारे में कोई भी एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन अगर देगी भी तो वो अभी तक सामने नहीं आई है स्टडीज के अंदर. मैं अपना एक्सपीरियंस बता दूं, मुझे ये वायरस हुआ था और COVID-19, मैंने एंटीबॉडीज टेस्ट कराई 6-8 हफ्ते के बाद पॉजिटिव थी, मैंने फिर 4 महीने बाद चेक कराई तो नेगेटिव हो गई, फिर मैंने इम्यूनाइजेशन ली. तो मतलब कहने का ये है कि आप उसी तरह कंटिन्यू रखें सोशल डिस्टेंसिंग, फेस मास्क, हाथों को वॉश करना, लोगों के साथ अननेसेसरी ना मिलें, क्योंकि उसमें चांसेस होते हैं कि आप ट्रांसमिट करेंगे इस इन्फेक्शन को. ये तो एक जनरल एडवाइस ही, लेकिन अभी आपका जहन में क्वेश्चन आ गए हो आपके या कोई और कमेंट हो तो जरूर बताइए. अगले दफा का टॉपिक जो है वो इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि वो रिहेबिलिटेशन के बारे में, जो कि हमारे यहाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि उसको किस तरह रिहेबिलिटेट किया जाए बाद में अगर खुदा खासा किसी को स्ट्रोक हो जाए तो. मेरा नाम जुनैद है, मैं एक ऑक्सफोर्ड से बात कर रहा हूँ. मेरा एक क्वेश्चन है रिगार्डिंग, मुझे एडवाइस, मैं आजकल अपने अपने अम्मी अबू को भी एडवाइस किया, जो मुझे एडवाइस किया गया था ज़िया भाई ने एस्पिरिन के बारे में कि वो लें, वो कभी ले लेते हैं कभी नहीं लेते, तो क्या मैं उनको उस पर प्रेशराइज करूँ कि वो रोज एक डिस्पिरिन की गोली खा के अपनी शामिल करें 24 आवर्स के अंदर, या क्या करना चाहिए इसके बारे में? वो एस्पिरिन वो क्यों लेते हैं? Why they are taking aspirin? एस्पिरिन इसके लिए क्योंकि 75 mg के बारे में बताया गया था कि we should take 75 mg कोविड के दौरान में, क्योंकि क्लॉटिंग के बारे में को रिड्यूस करता है. देखिए एस्पिरिन जो है ना वो एस्पिरिन नॉर्मली जो हम प्रिस्क्राइब करते हैं वो जाहिर है कि इट्स अ ट्रीटमेंट फॉर डिजीज़. अगर तो किसी को
वो कंडीशन है जिसके अंदर नैरोइंग हो गई है आर्टरीज की, या जस्ट सर्कुलेशन जिसकी इम्पेडिमेंट है, तो वो तो ठीक है उसको देना, लेकिन विदाउट एनी रीजन देना एस्पिरिन इन ऑर्डर टू प्रिवेंट एनीथिंग, आई थिंक इट्स नॉट एडवाइजेबल। अगर किसी को हार्ट प्रॉब्लम नहीं है, हार्ट रिलेटेड इश्यूज नहीं है, या उसको कोई मिनी स्ट्रोक या स्ट्रोक नहीं, क्लॉट के डिसऑर्डर नहीं है, तो मेरा नहीं ख्याल कि उसको फिर एस्पिरिन ऑन रेगुलर बेसिस देना चाहिए। उसकी बड़ी वजह यह है कि एक बहुत बड़ी तादाद मेरे पास ऐसे पेशेंट्स की जो दे आर एनीमिक, एंड एनीमिया का मतलब हीमोग्लोबिन का लो हो जाना या खून की कमी, और उसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि उनको अनफॉर्चुनेटली एस्पिरिन लेनी पड़ती है रेगुलर बेसिस, दे हैड नो चॉइस। तो और एस्पिरिन से रिलेटेड प्रॉब्लम भी हमने बहुत सारे देखे हैं एल्डरली पेशेंट में, स्पेशली अल्सर्स एंड हेमरेजेस इन द जीआई ट्रैक्ट। तो अगर तो उनको कोई इंडिकेशन नहीं है एस्पिरिन लेने की, क्लॉटिंग को रोकना एस्पिरिन एज सच नहीं करता है। एस्पिरिन का जो काम है वो एंटी प्लेटलेट फंक्शन है। क्लॉटिंग के जो डिसऑर्डर होते हैं उसके लिए हम एंटी कोगुलेशन देते हैं, वॉरफ्रिन लाइक मेडिकेशन जो होती हैं वो देते हैं, और वो जाहिर है स्पेसिफिक कंडीशन में देते हैं। तो अगर तो उनको हार्ट की कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अगर कोई ऐसे थ्रोम्बोएम्बोलिक डिसऑर्डर नहीं है, या कोई प्रीवियस मिनी स्ट्रोक या इस तरह की चीज़ नहीं हुई, तो महज फॉर द सेक के एक मिनी एस्पिरिन लेना जो है इट इज़ एडवाइजेबल, आई थिंक इट्स नॉट, आई वुडंट एडवाइज इट। लेकिन अगर किसी रीजन से ले रही हैं और वो मेडिकल कंडीशन है, तो डेफिनेटली दे शुड टेक इट। अदरवाइज इफ दे डोंट टेक इट, इज बेटर देन देन दे शुड बी टेकिंग। इसी से रिलेटेड वन मोर क्वेश्चन, जो लीडिंग क्वेश्चन है वो ये कि मिनी स्ट्रोक का आपने जिक्र किया, तो हाउ डू यू फाइंड आउट कि मिनी स्ट्रोक उनको हुआ है या नहीं हुआ, क्योंकि मुझे शक है अपने वालिद साहब के बारे में। तो ही 86 माशाल्लाह से, लेकिन मुझे ये मेरा अपना एक शक है, क्योंकि मैं एक दफा उनसे जूम पे बात करते करते तो वो बैठे बैठे एकदम ही जस्ट वेंट बैक, बैठे बैठे ही, तो फौरन उनके मुंह में कोई दवाई वगैरह डाली मेरी बहन ने, तो उसके बाद में ही गॉट नॉर्मल। लेकिन मुझे इसके बारे में, अब जब आपने मिनी स्ट्रोक का लफ्ज आपने इस्तेमाल किया और उसके बारे में कुछ बताया, तो अब मुझे शक है इसके बारे में। हाउ डू यू फाइंड आउट कि मिनी स्ट्रोक होता है कि नहीं होता? देखिए, बड़ा अच्छा सवाल है आपका, वेरी गुड क्वेश्चन, एंड आई थिंक दिस इज द वेरी प्रेवलेंट थिंग कि मिनी स्ट्रोक जो है ना, वो सबसे पहली चीज तो ये है कि एक फिनोमेना है जिसको हम कहते हैं वार्निंग साइन। तो इसका मतलब ये है कि आपको कोई इन्वेस्टिगेशन आप करेंगे, आप चीज़ों को देखेंगे, तो आपको सब चीज़ नॉर्मल मिलेगी। ज़रूरी नहीं है कि आपको सीटी स्कैन अब नॉर्मल मिले, आपकी नेक स्कैनिंग अब नॉर्मल हो सकता है कि ब्लड प्रेशर भी फ्लक्चुएट होता हो और मोस्ट ऑफ द टाइम नॉर्मल हो, शुगर भी अप एंड डाउन है लेकिन ठीक हो, ट्रीटमेंट की ऐसी ज़रूरत नहीं है। तो दैट्स वाई स्ट्रोक इज ए स्पेशलिटी ऑन इट्स ओन राइट, और हमारी मिनी स्ट्रोक क्लिनिक होती है, और हम इनकरेज करते हैं इवन डॉक्टर्स को कि वो हमारी क्लिनिक में उन पेशेंट्स को भेजें, क्योंकि स्ट्रोक लाइक मिनी स्ट्रोक लाइक देयर आर वेरियस इलनेसेस हैं जिससे लोग कंफ्यूज होते हैं, और पोटेंशियली सीरियस मेडिकेशन हम प्रिस्क्राइब करते हैं इन ऑर्डर टू सस्पेक्ट कि वो इनको मिनी स्ट्रोक हुआ है। तो ये बड़ा आपने अच्छा बात यहाँ पे शुरू किया कि अगर आपको ये चीज़ सस्पेक्ट हुई, इट्स अ वेरी इंटेलिजेंट गेस के डेफिनेटली अगर उनको स्पीच की कोई प्रॉब्लम हुई है, बात करते करते एकदम से ही डिसअपीयर, तो अगर उनकी एज जो है अबव 65 है, तो ज़रूरी उनको जो है किसी आप स्ट्रोक स्पेशलिस्ट को दिखाएं। और आप अगर ऑक्सफोर्ड की तरफ रहते हैं तो आई एम श्योर कि वहाँ पर जो है TIA क्लिनिक्स एवरी डे होती होंगी, वहाँ पर अगर आप थ्रू GP रेफर करा दें तो वो उनको अच्छी तरीके से देख लेंगे, और जो सिम्टम्स होते हैं आप सिम्टोमेटिकली डायग्नोज करते हैं। हमारे पास कोई ये जैसे डायबिटीज़ में आपको पता है कि शुगर हाई है तो डायबिटीज़ है, लेकिन TIA के अंदर आपके पास कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसको आप कहें कि हाँ ये इन्वेस्टिगेशन मेरे पास है, ये मैंने देखा और ये इनको, आप सिम्टोमेटिकली डायग्नोज करते हैं, और ये जो है एक्सपर्ट जो एक चीज़ को देखता रहता है, इसे रिकग्नाइज पैटर्न एंड दे अंडरस्टैंड द बैकग्राउंड ऑफ द डिजीज, सो दे कैन, और उनकी जो जो असेसमेंट है, चांसेस यही है कि इट विल बी मोर देन 90% राइट, देयर इज नथिंग 100% इन लाइफ एज यू कैन अप्रिशिएट। तो डेफिनेटली ये आपकी बात सही है कि अगर आप ये सस्पेक्ट करते हैं कि आपको फादर को ऐसी कोई चीज हुई थी एंड ही इज अबव 65, ही शुड बी लुक्ड इनटू इट, एंड देन एंड इन दैट केस आई थिंक इफ इट इज सॉर्ट ऑफ
come into a mini stroke, then he should be on aspirin. I fully agree with that. But my approach ye hoti hai ki mini stroke ke patient ko agar main immediately dekhta hu, so I give them 2 weeks of 300 milligram of aspirin, and after that I put them on clopidogrel. Clopidogrel is just like aspirin-like medication. It works in the same way. They are both in the same class of medication, but outcome is slightly better in patient with a stroke or mini stroke with clopidogrel rather than aspirin. शुक्रिया. Unfortunately, वो मैं ऑक्सफोर्ड में रहता हूँ, लेकिन वो गुजरांवाला पाकिस्तान में रहते हैं. और he's 86 years old. और मैं असल में मैं अपना तारुफ करवा दूँ. मेरा नाम जुनैद है और मैं डॉक्टर जिया का कजन हूँ. वो मेरे अबू के कजन, इनफैक्ट मैं उनका उनके कजन का बेटा हूँ. अच्छा, और तो इनफैक्ट डॉक्टर जिया से ही मैं उनसे मशवरा लेता हूँ, जिससे माशाल्लाह से अभी तक जो मैं कहूँ कि अबू बचे हुए तो वो आफ्टर अल्लाह थैंक्स टू डॉक्टर जिया के उनके टाइमली डायग्नोसिस की वजह से बहुत सारा. आपने बिल्कुल सही डॉक्टर पकड़ा जी. बिल्कुल जी. यानी बहुत बहुत शुक्रिया. इसमें यानी बिल्कुल मैं अभी आपने पहले मेरी आपसे बात भी थी, तो आप जब भी जा रहे हैं तो जरूर उनको इन्वेस्टिगेट फर्दर कीजिएगा. बल्कि मैंने कुछ चीज़ें एडवाइस कर ही चुका हूँ, तो वो आप उसको देख लीजिएगा फर्दर भी वहाँ पे, क्योंकि आप लोग उसको देख ही रहे हैं इस वक्त इंशाल्लाह. तो इसके अलावा कोई और क्वेश्चन या कमेंट हो? जी तस्नीम जी बताइए. हाँ जी, मैं एक बात पूछना चाह रही थी कि जैसे ब्रेन हेमरेज होता है तो पैरालाइज हो जाते हैं जी. तो हमारे नेबर्स में ना एक खातून थी, उनको दो दफा अटैक हुआ है पैरालाइज होने का जी. तो उन्होंने लाहौर में चेक करवाया तो डॉक्टर ने ट्रीटमेंट भी दिया, लेकिन ऑलिव ऑयल के उन्होंने कहा कि मालिश करें इनको जी. तो उन्होंने तकरीबन 2 लीटर 2.5 लीटर एक टाइम में मालिश करती थी उनकी बेटियां, तो वो चल के और खड़ी हो गई, चलना फिरना शुरू कर दिया जी. तो ऑलिव ऑयल का मालिश करने का कोई होता है इसका असर, या फिर वैसे ही दिल की तसल्ली है? नहीं, ऑलिव ऑयल तो खैर इटसेल्फ कोई उसकी मैं नहीं एडवाइज करूंगा उसकी मालिश, लेकिन ये होता है कि रिहेबिलिटेशन का रोल तो है ना स्ट्रोक के पेशेंट के अंदर. आप पेशेंट को जो है वो जैसे मैंने पहले भी कहा कि उम्मीद तो रखनी चाहिए और अपनी कोशिश जारी रखनी चाहिए, तो एक्सरसाइजेस जो है ना उसका बड़ा इम्पोर्टेंट रोल है रिहेबिलिटेशन में. और हम ये समझते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान का जिस्म इतना मजबूत बनाया है कि अगर एक हिस्सा काम करना बंद कर देता है, दूसरा हिस्सा अपने हिस्से का डबल काम करना शुरू कर देता है, तो उससे फिर ये होता है कि जो माजूरी हो गई है उसको थोड़ा रिड्यूस आप कम कर सकते हैं. आप बिल्कुल तो ख़त्म नहीं कर सकते लेकिन उसको कम कर सकते हैं. तो रिहेबिलिटेशन का एक रोल है. तो अगर आप जिस्म का जो पैरालाइज हिस्सा है उसको रेगुलर आप उसकी स्ट्रेचिंग करें, उसको रेगुलर आप उसकी जो है ना वो उसकी एक्सरसाइज करें, तो डेफिनेटली इम्प्रूवमेंट होगी. इसमें मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ. और लेकिन वो 2.5-3 लीटर ऑयल जो है वो मेरा ख्याल है कि कुछ ज्यादा ही वो उसको करें. ऑयल बिल्कुल नॉर्मल होगी, अपना काम वाम करना, बाहर बाजार जाना विदाउट एनी हेल्प जी. लेकिन ये मुझे देखने वालों को फिर ये फील होता है कि वाकई इसका भी कोई रोल है, लेकिन ये टोटल मेंटली डिसऑर्डर है ये हमें पता है, लेकिन ये कि डॉक्टर्स ने कुछ ट्रीटमेंट भी दिया होगा और इसका एक्सरसाइज भी हो जाती है मालिश करने से, तो हो सकता है कि उसकी वजह से भी रिकवरी आई हो. नहीं, और मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि वो चूंकि उन्होंने रेगुलर एक्सरसाइज की है, उस जिस्म के उस हिस्से को एक्टिव रखा है, उस पर कम करते रहे. क्योंकि होता ही है कि देखें जो स्ट्रोक होता है ना, जब मैं रिहेबिलिटेशन पे बात करूंगा तो मैं उसको फर्दर एक्सप्लेन करूंगा कि स्ट्रोक की जो इमीडिएट इम्पैक्ट होती है वो बड़ा सीरियस होता है. जी. तो बड़ी सिग्निफिकेंट डिग्री ऑफ वीकनेस एंड और माजूरी होती है, लेकिन जैसे जैसे टाइम गुजरता है ना, तो ये हम अपने पेशेंट को रिहेबिलिटेशन में बताते हैं कि देखें रिकवरी पीरियड जो है ना वो अप टू 2 ईयर्स है. तो अगर किसी को फालिज हुआ है तो ये ना समझें कि अभी एक महीना हो गया कोई इम्प्रूवमेंट नहीं होता, इम्प्रूवमेंट नहीं होगी उसमें, स्लो इम्प्रूवमेंट होती है. और हम 2 साल तक इस चीज़ की उम्मीद करते हैं कि उसमें फर्दर इम्प्रूवमेंट होगी, और यही वजह है कि हमारे जो रिहेबिलिटेशन यूनिट्स होते हैं उसके अंदर पेशेंट महीनों हॉस्पिटल में रहते हैं, महीनों.
और ये एवरेज लेंथ ऑफ स्टे जो होता है स्ट्रोक रिहेबिलिटेशन का, वो 2 महीने होता है हॉस्पिटल के अंदर. तो इससे आप अंदाजा कर लें कि इट्स नॉट ऑल द कॉज इज लॉस्ट, यू स्टिल हैव अ होप. और आप इसी के उससे, और फिर जो स्ट्रोक का जो रिहेबिलिटेशन का पेशेंट होता है वो हार्डली कभी डिस्चार्ज होता है स्ट्रोक क्लिनिक से. हम उसको देखते रहते हैं, मुख्तलिफ मोड ऑफ ट्रीटमेंट उसको देते रहते हैं और हम देखते हैं कि स्लो इम्प्रूवमेंट होती रहती है. तो इससे मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ कि अगर आप स्ट्रोक पेशेंट पे काम करते रहें, उनकी स्ट्रेचिंग करें, उनकी एक्सरसाइज करें, लेकिन 2.5 लीटर ऑलिव ऑयल का बेहतर इस्तेमाल करें तो ज्यादा बेहतर है, बजाय इसके कि वो उसको खाने में इस्तेमाल करें तो ज्यादा अच्छा है. टू टाइम उनके साथ हुआ, टू टाइम उन्होंने बच्चियों ने उनके साथ इतनी मेहनत की है, उन्हें खड़ा कर दिया था. लेकिन That's excellent. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ka shukr hai to. हाँ, लेकिन वो जिस तरह डॉक्टर आसिफ ने कहा कि ऑलिव ऑयल को किसी और पर्पस के लिए यूज करना ज्यादा अच्छा है, क्योंकि मतलब यानी आपको मुख्तलिफ चीजें मिलेंगी एक्सरसाइज कराने, यानी मुख्तलिफ चीजें अप्लाई करने के लिए. याद है कि हमारे बल्कि मामू थे, उनको कहा था कि गर्म जंगली कबूतर का जो खून मतलब हमारे घर में, वो इत्तेफाक से उनका भी स्ट्रोक हुआ था और वो अल्लाह ताला की मगफिरत के अपने इंतकाल हो गया, काफी दिनों के बाद इंतकाल हुआ स्ट्रोक के. तो हमने कोई मेरे ख्याल से कोई 20-25 जंगली कबूतर ले आए थे घर पे, हमारे घर में थे लाहौर में उस वक्त. तो वो फिर हम डेली एक कबूतर जिबा किया था, उसका खून जमा करके उसकी मालिश की जाती थी. तो बहरहाल वो एक यही मैं आपसे कह रहा हूँ ना कि हमें डॉक्टर से मशवरा करना चाहिए ताकि वो हमें अच्छी एडवाइस दे सके और वो इस बारे में एक अच्छा मुआविन साबित हो सकते हैं हमारे लिए. वरना अगर मोहल्ले वालों से या दीगर लोगों से मशवरा करेंगे तो वो तो आपको पता नहीं क्या क्या नहीं बता देंगे. क्या क्या नहीं बता देंगे इसके अंदर. इसके अलावा अगर कोई क्वेश्चन नहीं, परेशान होते हैं उसकी वजह से ना, बहुत. हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल. और फिर मतलब थोड़ी सी तबीयत में वो भी होती है, वो कहते हैं जी हमने आपको कहा था आपने इस्तेमाल नहीं किया. वही मतलब कोई लॉजिकल रीजन होगा तो जरूर इस्तेमाल किया जाएगा. तो ये मतलब बार बार इस चीज को मैं हर दफा एम्फसाइज करता हूँ कि आप किसी भी बीमारी के लिए हमेशा मेडिकल फिजिशियन से मशवरा करें. और उसमें भी लेट्स से कि मुझसे भी मशवरा करते हैं किसी चीज के बारे में, मुझे इसका इल्म नहीं होता तो मैं कह देता हूँ कि भाई मेरे मालूम में इसका बिल्कुल नहीं पता और इसके लिए तो मैं स्पेशलिटी के डॉक्टर से पता करो, वो ज्यादा तुम्हें बेहतर गाइड कर सकता है. क्योंकि हम हर फील्ड के अंदर एक अपने खास लेवल की मालूम रखते हैं, अपनी फील्ड के अंदर तो रखते हैं किसी हद तक, लेकिन अब तो अपनी फील्ड में भी इतनी सब स्पेशलाइजेशन हो गई हैं कि आपकी फर्दर क्लासिफिकेशन हो गई हैं उसके अंदर. मतलब आप जिस फील्ड को उठाएंगे मेडिसिन के अंदर उसमें फर्दर क्लासिफिकेशन हो चुकी हैं हर चीज के अंदर. तो उसमें बस ये जहन में रखिए कि जरूर आप मशवरा करें, लेकिन मेडिकल प्रोफेशन से मशवरा करें. और लगे कि वो मशवरा जो है आपको मतलब थोड़ा सा वो आदमी जो जनरल चीज में हर चीज में मशवरा देते, तो फिर किसी स्पेशलिटी के पास जाके जरूर देखें. तो मेरे ख्याल से हमने तकरीबन 9 जैसे ज्यादा टाइम हो गया है. जजाकअल्लाह खैर डॉक्टर आसिफ आलम. तो अगले हफ्ते जो होगा मेरे ख्याल से ज्यादा इससे भी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगा इंशाल्लाह ताला, क्योंकि वो रिहेबिलिटेशन के रिलेटेड है जिसमें बहुत सारे लोग सफर कर चुके हैं या उनकी नॉलेज में आ जाएगा कैसे इसको बचाना है. तो बस आप आखिरी मैसेज जो आप सब लोग याद रखें वो फास्ट याद रखें कि फेस आर्म स्पीच और उसके लिए फिर हॉस्पिटल कॉन्टेक्ट करना, वो अगर इसको आप समराइज कर दिया तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि इन चीज़ों को करें. जज़ाकअल्लाह खैर, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम.